फाइनली आज मैं जाने वाला हूँ नारनौल टू हिसार अपनी न्यू कार की डिलीवरी लेने। तो इसी एक्साइटमेंट में मैं सुबह 4 बजे निकल जाता हूँ बस स्टैंड की ओर। वहाँ मैं मेरी बाइक पार्क करके बस में बैठ जाता हूँ। थोड़ी देर के सफर के बाद हम पहुँच जाते हैं हिसार। अब जैसे ही वहाँ हम गए हमें कंपनी की कार पिक करने आ जाती है। फिर शोरूम पहुँचकर हमें पिलाई गई इशारा कॉफी। थोड़ी देर बाद कुछ कागजों पे मेरे से साइन करवाए गए। फिर फाइनली वो पल आ गया जिसका मुझे बेसब्री से इंतजार था। को नारदा मैं 10 बारी बारदा मैं ओदे उत्तों 100 ਦੀਆਂ ਗੱਥੀਆਂ ਟਾਈਮ ਲੱਗੂ ਮਿਟਣੇ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਥਲੇ ਸਿੱਟਣੇ ਨੂੰ 21 ਬਾਰੀ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਲੈ 36। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस। कमेंट करके बताओ मैंने कौन सी कार ली है।